ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. حاضرین احترام، سب سے پہلے تو میں پرنسپل صاحب اور کو مبارک دینا چاہتا ہوں اس بات کی کہ حافظ ستار صاحب نے جو تلاوت کی ایسے محسوس ہو رہا تھا جیسے عبد الرحمان سدیس کر رہے ہیں، اور یہ بھی بہت بڑا اعزاز ہے آپ کے لیے اور ہمارے لیے آپ کو سننا. میں آصف بھلی صاحب کے بعد نہ وہ خطابت استعمال کر سکتا ہوں اور اسد صاحب کی موجودگی میں نہ وہ جذبات پیش کر سکتا ہوں، لیکن آج اس لحاظ سے بڑی چشم پوشا باتیں ہوئیں. میرا اس کالج سے اس وقت سے تعلق ہے جس وقت میاں نعیم جوید صاحب نے اس کی بنیاد رکھی تھی. کہتے ہیں تعمیر کی ہر اینٹ پہ لکھا ہے میرا نام، دیوار کسی اور سے منسوخ ہوئی. جو لوگ احسان فراموش ہوتے ہیں ان کو تاریخ فراموش کر کے رکھتے ہیں، اور اس کالج میں جب تک اس کالج میں بچے پڑھتے رہیں گے میاں نعیم جوید کی ایفرٹ کو کم از کم میں سلام کرتا ہوں. بات ہے کہ جو سامنے ہوا سورج مکھی کی طرح، وہ ایسی کوئی بات نہیں. حکومت نے پیسے لگائے ہیں کالج بنا ہے، لیکن آپ بڑے خوش قسمت ہیں، یہ بچے بہت خوش قسمت ہیں، پاکستان کے خوش قسمت ترین بچوں میں سے آپ ہیں. آپ کو ڈاکٹر ظفر علی چودھری جیسا پیار سے ذوالفقار علی بھٹو خان عبدالقیوم خان کو ڈبل بیرل خان کہا کرتا تھا، اور آپ اس لحاظ سے خوش قسمت ہیں کہ استاد کا مقام ایک روحانی باپ کی طرح ہے اور اس کا احترام بھی وہی ہے، اور ایک استاد کے ساتھ ایک مسیحا اور مسیحاؤں کا استاد ہونا، یہ دونوں باتیں ڈاکٹر صاحب آپ کو بہت عظیم بناتا ہوں. اور آپ جتنے اچھے طریقے سے اس شہر کا اپنے عہدے کا قرض اتار رہے ہیں شاید وہ کسی اور کے مقدر میں نہیں تھا. ای سادر بزور بادو نیست گر نہ بخشت خدا بخشن، یہ آپ کو یہ اعزاز ملنا تھا، ورنہ تاریخ دہرانے کے لیے ایک پرنسپل ایسے بھی اس کالج میں آئے تھے جو اس کو وائنڈ اپ کر رہے تھے، اس کو ختم کر رہے تھے، اس کا خاتمہ کر رہے تھے. آپ میں سے پتہ نہیں کس والدین کی آہ یا گوار لگی کہ ظفر علی چودھری صاحب آ گئے، اور ایک ایک اینٹ اور ایک ایک دیوار اور اس پہ لگنے والا ایک ایک پتھر ان کی نظروں میں سے گزرتا ہے. آپ ان کے دفتر میں دیکھیں، آپ کو تصویریں اور جو چیزیں نظر آئیں اس میں سلیقہ نظر آئے. اور وہ یہ خوش قسمتی ہے یا بد قسمتی ہے، میں استاد محترم غلطی کو معاف کر دوں، میں اکثر کہتا ہوں کہ جہاں اس شہر نے اقبال دیا فیض دیا بے انتہا مشاعری، لیکن وہ بنے سیالکوٹ سے باہر جا. سیالکوٹ نے پتہ نہیں کیا وجہ ہے، یہاں رہتے تو شاید اقبال اقبال نہ ہوتا، شاید فیض فیض نہ ہوتا. اس سے نکلے ہیں، پیدا یہیں سے ہوتے ہیں، جنم یہاں سے لیا جاتا ہے، نکھار باہر جا کے آتا ہے. اس شہر میں جائیے کہ اس نکھار کی طرف توجہ دیں، اس کو محل تابہ سے جا کے کہہ دو کہ اپنی کرنیں سنوار رکھے، میں اپنے صحرا کے ذرے ذرے کو خود چمکنا سکھا رہا ہوں. دو باتوں کا خاص طور پر ذکر کروں گا، ایک پرنسپل صاحب کا یہ وہ کہتے ہیں نا فوق رحم سے تھوڑا سا گلا بھی سن لیں، اور وہ زہر بھی کبھی کرتا ہے کاریا کی ہے تو چمن میں تلخ نمائی میری گوارا کر. پرنسپل صاحب نے وہ 5 سال والا گلا کیا ٹھیک ہے، بڑے لائٹ موڈ میں کیا ہے، وہ جتنے وہ بلند ہے اتنے ہی گہرے ہیں. وہ بات کا ٹانٹ بھی ایسے کرتے ہیں کہ 5-10 دنوں کے بعد سمجھ آتی ہے. تو ایک بات اور انہوں نے بڑی تیزی سے کیا لیکن وہ میں اس میں پھنسا رہا ہوں. وہ بات یہ تھی کہ غنی روزے سے پیر کنارا تماشا کن کہ نور دیدش روشن قدرت چشم زلیخا. بچے آپ کے ہیں، شہر آپ کا ہے،
सियासतदानों को डोनेशन आप देते हैं, करोड़ करोड़ रुपए के फंड आप जमा करवा देते हैं आपके बच्चों के लिए, आपके शहर में आने वाले मेहमानों के लिए। प्रिंसिपल साहब लाहौर से अपने दोस्तों से फंड लेके आए। मैं सिर्फ पॉइंट नहीं कर सकता, इससे ज्यादा मैं कुछ कर नहीं सकता। दो बातों के साथ साथ एक तारीफ मैं असद साहब की करना चाहूंगा। बेशक बेशक असद साहब को अल्लाह ताला जिंदगी दे, उन्होंने इस शहर की जो खिदमत शुरू की है वो मैं सुनू नहीं कर सकता। अल्लाह उन्हें जिंदगी दे। और असं पिंडा में रहने वाले कहते 100 काम से एक आई, काम करने वाले 100 तो पार करने वाला जो होता है ना, जो इंस्टिगेट करने वाला, वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। ये इस शहर के आरी, अल्लाह ताला इन्हें तौफीक दे। लेकिन वो दे रहा है बिल्कुल सर, कोई बात नहीं, आगे हैं। तो मेरा ख्याल, मेरी गुजारिश ये है कि ये सिलसिला मुनकत नहीं होता। अल्लाह ताला प्रिंसिपल साहब आपको वो दिन दिखाए कि ये रूमी ब्लाक बने हैं, इसमें आप इफ्तार करवाएं। सब ने आके काम ही करना होता है, लेकिन जिस मोहब्बत से, जिस खलूस से, वो जो फकरती की बात कर रहे हैं वो अभी तक पता नहीं चलेगा। उन लोगों को पता होना चाहिए, डॉक्टर्स को तो पता है कि 84-88 में शेख इजाज़ मरहूम ने यहाँ कार्डियोलॉजी वार्ड और आर्थोपेडिक और साइकेट्री और दो तीन वार्ड बनवाए थे, लेकिन स्टाफ नहीं मिल सका। मेरा ख्याल में प्रिंसिपल साहब आने पर बना पहले नहीं था। तो ये जो पोस्टें क्रिएट करवा रहे हैं, ये इंशाल्लाह ताला आपके दोस्त, आपके भाई, आपके बेटे इसी शहर में आके प्रोफेसर लगेंगे, तो इंशाल्लाह इस शहर की हालत बदल जाएगी और अल्लाह ताला आपको जिंदगी दे, तंदुरुस्ती दे और हमारे साथ रहे। शुक्रिया। जबरदस्त साहब ने मुझे पहले भी मौका दिया आने का, और मैं जब भी यहाँ कॉलेज में आता हूँ मुझे बहुत खुशी होती है। ये जहाने ताज़ा है और इसमें से जो कुछ निकल रहा है ये आने वाले हमारे मुस्तकबिल के लिए बहुत अच्छा है। मैं ये कहना चाहूँगा कि बच्चे और बच्चियाँ जो यहाँ से फारिग हो रहे हैं, हमें पाकिस्तान में अल्लाह ताला ने पाकिस्तान की बहुत बड़ी नेमत दी है, और उसमें ये बात जहन में रखनी चाहिए कि कुदरत ने नाइंसाफी नहीं कभी की। दो चीज़ें जो हैं वो हर इंसान को बराबर ही दी गई, एक टाइम और जो बच्चा पैदा होता है उसकी जहानत। आगे से उसको जो ग्रूम करना है ये सोसाइटी का, ये खानदान का, ये उसाज़ा का ये फर्ज बनता है कि उस टैलेंट को, उस जहानत को वो पनपने दें, उसको फ्लर्श करने दें, उसको ऊपर लेके आए। तारीख में ये जो वाकयात पड़े, प्रिंसिपल साहब भी अलामा इकबाल के मुतरफ हैं, हम सब भी इसी शहर में हैं। मौलाना मीर हसन का मुझे खुशी हुई है कि आपने लाइब्रेरी में रखा और बच्चों को पता चले कि ये कितनी ग्रेट पर्सनैलिटी थे, टीचर, जो इंशाल्लाह आप भी जैसे आपके अच्छे हम फैकल्टी मेम्बर्स हैं, प्रिंसिपल साहब हैं, जो इतने अच्छे टीचर्स हैं जिन्होंने आपको ग्रूम किया, आप भी इंशाल्लाह किसी वक्त ऐसे ही किसी को पढ़ा रहे होंगे और इस फिक्र के साथ पढ़ाएं कि इनको हमने आने वाले पाकिस्तान के लिए हमने अच्छे मेहमान देने। मौलाना मीर हसन एक मदरसे से गुजरे थे, मैं आपको छोटा सा वाक्य बताता हूँ। उस मदरसे में बच्चों को कुरान पाक हिफ्ज़ कराया जा रहा था। अब बच्चे उस्ताद की जो निशानी होती है, मौलाना ने एक बच्चा देखा, एकदम उन्होंने जब उससे थोड़ा बहुत पूछा, बात की, उसको उठाया, उसे कहा मेरे साथ चलो। उस बच्चे के बाप को बुलाया, उसे कहा कि तुमने बच्चे को बस पे लगाया हुआ है, क्यों लगाया हुआ है? उसने कहा बुजुर्ग थे वो भी। उन्होंने कहा जी कि मुझे ख्वाब में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजर आए, उन्होंने आके कहा कि तुम्हारा ये बेटा इस्लाम की बड़ी खिदमत करे। तो मीर हसन ने कहा ये तुम जो कुरान पाक हिफ्ज़ करा रहे हो, समुद्र से में पढ़ा रहे हो, मैं उससे ज्यादा इस बच्चे को मैं
इसको लेके आगे बढ़ाऊंगा, उन्हें तुम देखोगे। ये थे उस्ताद, और वो बच्चा लामा इकबाल था, और वो उनके फादर मौलाना नूर मोहम्मद थे। तो ये उस्ताद की नजर होती है कि उन्होंने बच्चे को उस वक्त लिया और उसको पढ़ाया और इस मुकाम पर पहुंचाया। तो मुझे उम्मीद है कि ये जो है, आप भी, आपको जब मौका मिलेगा आप भी अच्छे स्टूडेंट्स को ग्रूम करेंगे। जैसे प्रोफेसर जफर ने कहा, हम सिर्फ डॉक्टर नहीं बना रहे, हम मसीहा बनाना चाहते हैं। हमारी कौम को मसीहा, ऐसे मसीहाओं की जरूरत है जो कि लोगों की खिदमत करें और इस मुल्क को बनाएं। इसके बाद जो मेहनत है ये आपके सामने है। हमारा मुल्क जब कायदे अजम ने बनाया, उनका भी एक मैं वाक्य आपको बताता हूँ। आप चूंकि मेडिकल स्टूडेंट हैं, मैंने भी थोड़ी बहुत पढ़ी थी। उनकी बहन बता रही थी कि कायदे अजम ज़ाहिर है उनको ट्यूबरक्लोसिस हो गई थी, सब तकलीफ में थे, लुढ़सी हुई थी, लुढ़सी हुआ आपको पता, सांस भी नहीं लिया जाता, सांस शदीद, सारी लात दर्द में बर्दाश्त करते रहे और सफर कर रहे थे ट्रेन में। उन्होंने पहुंचना था असेंबली में और वहां जाकर मुसलमानों का केस ज़ाहिर जो फाइट कर रहे थे। सो सारी रात नहीं सोए और सारी तकलीफ में शदीद चेस्ट पेन लुढ़सी में जाके कायदे अजम ने असेंबली में 3 घंटे मुतवातर स्पीच की और अपना केस प्लीड किया। तो ये होती है हार्ड वर्क। तो मुझे उम्मीद है और हम ये चाहते हैं कि आप भी माशाल्लाह बहुत मेहनत करके ऊपर आए हैं, ये कोई छोटी बात नहीं है। हमें जरूरत है कि हमारी, मैं समझता हूँ हमारी जनरेशन जो डिलीवर करना चाहिए था वो नहीं कर सकी, लेकिन आप जैसे जो इंटेलिजेंट बच्चे हैं ये इंशाल्लाह हमें उम्मीद दिलाते हैं कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशन है। और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि आप अच्छे तरीके से इस मुल्क को इस तरह खिदमत करेंगे कि दुनिया की ग्रेट नेशन बन सकता है, बनेगा इंशाल्लाह। आप सबका बहुत शुक्रिया, और जो बच्चों ने शिक्षा दिया उनको बहुत मुबारकबाद देते हैं, और बिजनेस कम्युनिटी की तरफ से हमारी पूरी सपोर्ट उनके लिए होगी। मैं बताता चलूँ कि चैम्बर में बकायदा सिर्फ सियालकोट के स्टूडेंट्स के लिए नहीं, हम सारे पाकिस्तान, मतलब जो हमारे बच्चे दूसरे मेडिकल कॉलेजेस में भी हैं, प्रोफेशनल एजुकेशन ले रहे हैं, दूसरे हम उन्हें सपोर्ट करते हैं। तो इंशाल्लाह इसको भी हम इस प्रोग्राम में रखेंगे, और मैं पूरा अपना तावन तो प्रोफेसर साहब आपको बहुत शुक्रिया। मैं आपको और आपके फैकल्टी मेम्बर्स को आखिर में भी बहुत मुबारकबाद देता हूँ, और आप बुलाएँ और इंशाल्लाह आते रहेंगे जरूर। यार जिंदा, सोबत बाकी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब मुफसिल टाइम के लिए हमारा बदले। दो बातें सिर्फ गुजारिश करनी है और एक इकबाल का शेर पेश करना भी है। पहली बात तो यह है कि हमारा सारे अस्पतालों से, खास तौर पर अलामा इकबाल मेमोरियल हॉस्पिटल से बहुत करीब का ताल्लुक है, क्योंकि सारे पेशेंट्स को हम ज़्यादातर इधर शिफ्ट करते थे। 2012 तक ये हालत थी कि वी हैड टू स्टार्ट ए पोस्ट हियर टू प्रोवाइड नेसेसरी मेडिसिन, जो ट्रामा के विक्टिम्स यहाँ पे आते थे तो हमें उसके लिए पोस्ट करना पड़ी। सर से मुलाकात हुई, लगा ओके यू गो अहेड, लेकिन यू वॉन्ट नीड एनी मोर, कि आपको जरूरत नहीं पेश आएगी मेडिसिन की। फ्रॉम दैट नेक्स्ट मंथ, पहले मंथ में हमें अबाउट 20,000 खर्च करना पड़ा था, और आफ्टर दैट वी डू नॉट हैव टू स्पेंड एनी पेनी ऑन दोज मेडिसिन। आपने वो, और दूसरा सर वी हैव ए प्रोजेक्ट जिसका मैं भी प्रोजेक्ट का हिस्सा हूँ, पंजाब गवर्नमेंट जितने भी हेल्थ केयर इंस्टीट्यूशन हैं, फ्रॉम DHU, RHC और TSU और DHU हॉस्पिटल के लेवल पर जो एम्बुलेंस सर्विस है, इनको एक सिस्टम में ले के आना चाह रहे हैं, और प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर और जो हमारा डिपार्टमेंट है दैट विल बी स्पॉन्सरिंग एग्जीक्यूट उसको रेस्क्यू गवर्नमेंट थ्रू करता है। सो वी आर इन ए प्रोसेस ऑफ मेकिंग PC1 फॉर 3 मॉडल डिस्ट्रिक्ट्स जो पायलट प्रोजेक्ट में काम करेंगे। वन इज सियालकोट, मुजफ्फरगढ़ और खट्टक 3 जिले हैं। तो इसके लिए आई सी इन बुक के इसमें इस तरह का उसका डिज़ाइन होना चाहिए। सो काइंडली उसमें अगर आप मेरी रहनुमाई, जो भी दोस्त सर आप डॉक्टर सलमान कर सकें, तो दिस विल बी गुड फॉर द एंटायर प्रोविंस ऑफ पंजाब। और जो शेर सुनाना चाहता था वो बच्चों की नज़र है,
तेरे सीने में दम है दिल नहीं है, तेरा दम गर्मी में महफिल नहीं है, गुजर जा अकल से आगे की रूह चरागाह है मंजिल नहीं है। अभी रिक्वेस्ट करूंगा मैं फारूक मायर साहब से और उनके बाद फाइनली ब्रिगेडियर जाज जाफरी साहब की गुफ्तगू तो होगी। सिर्फ दरमियान में मेरे एजाज भट्ट साहब एक बात करनी है, ठीक है फारूक मायर साहब आप करिए। I don't know where to start. The speakers before me have made it so difficult. They said so much. I had selected Abraham Lincoln's letter to his sons at Boston, hoping that by reading this out to you people, I will be giving you some guidance as to the sort of person your father or parents would like you to be. But because this was addressed to the headmaster, this was also to give your principal and to the faculty here the real purpose of education which this letter contains. But I'm not going to read it because most of what it contains has already been indicated and mentioned by your body principal. I would like to say that traditions are not made overnight, like your principal said. I happen to belong to an institution which is over 165 years old, which is the Lawrence College of Engineering, and also the Government College of the Hall, which is also going into its 150th year. And during one of the meetings of the Board of Governors where we were to select the principal, we had a whole lot of candidates come in, and somehow the question now relates to sciences. So everybody would be asked, hey, what is your opinion about sciences? And he would give a small resume of what science and how important sciences are. But somehow on the spur of the moment, I asked every candidate, suppose you manage to create good scientists, and he turns out to be a scoundrel, what would you do? So then only one of them said, okay, perhaps you are indicating towards literature, and I said yes. And I'm glad your principal is well versed and already moving in that direction. So my compliments to you. And the reason why I'm here really to really thank you, sir, for all the wonderful work you've done here. You have made us proud. And these children, the girls, and I find the attendance of the girls is much higher than the boys. 70-30. So that was indicated at the Serious Study Center also, and it is indicated here. And let me tell you, when girls were not in the public domain, my daughter wanted to do IT studies, and there were small institutions that were created overnight in Sialkot, and I had to visit 10-15 of them just to see what sort of atmosphere there was and whether I could send my daughter there or whether I would have to attend a class along with her just to ensure her safety. But that has changed now. And when the girls were done MCOM, BCOM, and joined banks, we are grateful to banks too for the emancipation that they have done. And I have noticed that the
the girls are performing better and doing better than the boys in almost every field. One of the reasons why people who are born in Chicago have to go abroad, because as the Prophet says, you acquire knowledge, you learn, and you travel. Even the Lama Iqbal, he knew of Mulana Rum while he was here, but he referred to him as Mulana Rum. And he went to Europe, and there he stayed the years that he did studying, and there he found that in Germany, whereas while he was here he was talking about Nietzsche, when he went there he found there was Goethe. But what surprised him most was that for the past some 100 years, the German philosophers were all about Hafiz and Rumi. And so when Iqbal comes back to Shahpur, back to Lahore, Rumi is no longer Rumi, he is Mohsin Rumi. So that is the difference, the clarity in the thinking, in the concept comes when you travel and you see little beyond the bone pond in your backyard. I'm going to say what I have come here to say, and let this sir thank you, and God bless you. And good luck to you all. Professor Jadhav sir, please. तकारीफ तो बहुत हुई, लेकिन प्रिंसिपल साहब की तकरीफ सुन के मुझे एक बहुत ही कदीम कॉलेज की कॉन्वेंशन अगेंस्ट जो प्रिंसिपल के होते थे वो याद आ गए। मैं बिल्कुल ब्रीफ होते हुए 3 बातों का जिक्र करूंगा जो प्रिंसिपल साहब ने किया है। एक तो है आपके कॉलेज का इंफ्रास्ट्रक्चर। मेरा भी कॉलेज से 37 साल का लग रहा है, और जो जो प्रिंसिपल साहब ये फरमा रहे थे और स्लाइड दिखा रहे थे, तो मुझे एतबार नहीं था अगर मैंने बिल्डिंग ना देखी। मेरा ख्याल ये था, और वो यकीन में बदल गया है, कि जिन्हों की लोग बातें करते हैं फरिश्तों की बातें नहीं करते। मैंने फरिश्तों की बातें सन पैंसठ की जंग में देखी थी और सुनी थी, और दूसरी दफा यहाँ इस कॉलेज में आकर सुनी है कि 2 साल में ये बिल्डिंग खड़ी हो सकती। ये मुझे इंसानों की या जिन्हों की बातें नजर नहीं आती, ये फरिश्तों की बातें नजर आती हैं। इतने मुख्तसर वक्त में इतनी खूबसूरत बिल्डिंग का इफ्तिताह और तामीर और दूसरी बात जो प्रिंसिपल साहब ने की है वो फैकल्टी मेंबर्स की है, और किसी दोस्त से जिक्र किया है कि सियालकोट के बाहर जाके ये लोग बनते हैं। मेरा ख्याल ये है कि सियालकोट एक नर्सरी है, यहाँ पौधे को तैयार करते हैं और जाहिर नर्सरी से उखाड़ कर किसी और जगह लगाते हैं ताकि दरख्त बन जाए, लेकिन उस माली को भूल जाते हैं जिसे नर्सरी लगाई थी। और ये मैं समझता हूँ कि अहले सियालकोट को शुक्रगुजार होना चाहिए कि एक मेडिकल कॉलेज में भी मौलाना मीर हसन का जिक्र आया, और ये एक उस्ताद का असातिज़ा का उस्ताद को खराज मुबारक। और तीसरी आम बात जो मैं करना चाहता हूँ, एक आध मुशायरा, एक तो मुकम्मल मैंने किया, दूसरा चूंकि मुशायरे आसिफ अली साहब ये बड़े अच्छे कंपेयर और मुकर्रर हैं, मुझे उन चंद शागिर्दों जिन पे फख्र होता है ये उनमें से शामिल हैं, तकरीर के हवाले से भी और थिंकिंग हवाले से भी। सबसे अहम बात यह है कि प्रिंसिपल साहब ने जिक्र किया अदब का, तो ये कोई नई बात नहीं है। 64 में यहाँ पे कर्नल शफीक रहमान थे, जो समाज में क्रेज था उनकी किताबों का, या सीएमएच में थे, डॉक्टर थे, बाद में नेचर एकेडमी ऑफ लेटर्स के हुए,
हम सब दोस्त ने मिलने के लिए वो बड़े खुश थे क्योंकि उस वर्दी पहनी थी बगेड़ी जहाँ सब मेरे दोस्त बैठे हैं माइंड ना करें वर्दी पहनी हुई थी वो बातें वर्दी वाली कर रहे थे उन्होंने इन्वाइट किया घर से फिर बताया कि मैंने ये जितनी किताबें हैं ये मैंने जब किंग एडवर्ड कॉलेज में पढ़ता था उस सब वर्दी उतार के वर्दी पहनने से पहले लिखी कहता मैं किताबें नहीं लिखता अब मैं सिर्फ परेड देखता हूँ या नौकरी करता हूँ सो जहाँ तक डॉक्टरों की बात है बड़े बड़े अदीब डॉक्टर हैं मैं मुख्तसर तीन डॉक्टरों का जिक्र करूँगा एक डॉक्टर अनस सज्जाद थे लाहौर चूना मंडी में प्रैक्टिस करते थे 30-40 साल तक टीवी पे भी लिखते रहे और वो उर्दू अदब में एब्स्ट्रैक्ट शॉर्ट स्टोरी के बानी है दूसरे डॉक्टर मुझे पिछले दिनों की किताब भेजी डॉक्टर हामिद सईद वो दोहे के और हाइको के बानी हैं उर्दू अदब में तीसरे डॉक्टर जिनसे मेरा तारफ हुआ वो डॉक्टर मगयाना है जो उर्दू में तर्जो बना देते और बेशुमार डॉक्टर हैं तो डॉक्टर साहब मायूस ना हो इनमें से भी कई डॉक्टर सज्जाद डॉक्टर मगयाना और डॉक्टर हारून सईद निकलेंगे जो अदब भी तख्लीक करेंगे और सबसे खूबी वाली बात जो मैं मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ प्रिंसिपल साहब को कि उन्होंने डॉक्टर को मसीहा बना दिया सबसे अहम बात मैं करना चाहता हूँ अक्सर जब रिजल्ट निकलता है और इस बात का मैं जिक्र करूँगा अपने तलबा और तालबात से कि जब रिजल्ट निकलता है तो एक फिक्रा जो स्टूडेंट फर्स्ट सेकंड थर्ड आते हैं कैसे इंसान की खिदमत करेंगे मेरे दोस्त कहते थे पहले कि इंसान की खिदमत करते हैं फिर जब प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं फिर इंसान की खिदमत करते हैं और इंसान कौन होता है वो अपना आप होता है प्लीज जब आप ये तारीख मुकम्मल करें अपने दिल से हल करें ज़्यादा नहीं तो हफ्ते में 2-3 मरीज ऐसे जरूर होंगे और ये आपका सरकार जारी और सरकार होगी कि उनका मुफ्त इलाज करें उनकी मदद करें मसीहा बने डॉक्टर बने शुक्रिया अभी हमारे मेन मरकजी जो नुमाइंदगी करेंगे शहर की ब्रिगेडियर जाफरी साहब उनसे पहले मैं फॉरवर्ड स्पोर्ट्स के फजा मसूद साहब तशरीफ फरमाए जो बच्चे कामयाब हुए हैं उन सब के लिए हम गिफ्ट लेके आए हैं 100 बच्चों के लिए बच्चे और बच्चों के साथ और इसके अलावा अभी मैं एंड पर दरख्वास्त करता हूँ ब्रिगेडियर जाफरी साहब से वो तशरीफ लाएं और अपने बच्चों से मुहातब हूँ जी इंशाल्लाह असल में हाल के कायनात जितनी तख्लीका की है हर तख्लीक जो है वो दूसरी तख्लीका के फायदे के लिए है जबकि हमारे मुआशरे की तरकीब ऐसी बन गई है कि हम अपने राइट्स मांगते हैं हकूक मांगते हैं जबकि जो आसमान ने हाल के कायनात की तरतीब दी थी वो रिस्पॉन्सिबिलिटी की बना फल खुद नहीं खाता फल को दूसरे खाते हैं सूरज की रोशनी को दूसरे इंजॉय करते हैं इसी तरह डॉक्टर ने बताया 5 साल बाद मसला ये कि पौधा लगता है पौधा बड़ा होता है तो तवज्जो तो फल लगने पे होती है तो फल लगा तो बाकी अल्लाह ताला रहम रखे ये यकीनी तौर पर खुशायन बात है और खुशी की बात है स्टूडेंट के हवाले से भी टीचरों के हवाले से भी और इस पे इसके अलावा क्या कहा जा सकता है कि हमें अपने माजी का जिक्र जब करते हैं तो अपने मुतलक भी जरूर सोचना चाहिए अपनी तहजीब अपनी सकाफत पर सोचना चाहिए और वो यकीन आइडियल तरीन तहजीब है वाली और आज हम लोगों के अंदर जो बहुत सी तलखियाँ आ गई हैं वजह यह है कि हमने करना छोड़ दिया है हम सिर्फ यूजर हैं पूरी कायनात डिलीवर कर रही है और हम उनको जहन्नम में भेज रहे हैं और हम खुद कुछ डिलीवर नहीं कर रहे हैं इसलिए अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें सबको अदा करनी चाहिए अपने अंदर का फूल तलाश करना चाहिए अब हर इंसान को अल्लाह ने सलाह दी है हर पौधे को ब्रिगेड साहब प्लीज सॉरी मैंने छह मिनट आपके लिए बोला था कि सलाह के साथ ताजा है मुझे आज भी सर कह रहा बुझी है अब लोग भी इंतजार ताजा है मुझे आज भी अजाम जवानी हैं ताज़ा है मुझे आज भी है याम जवानी
मैं आज भी औरों को नसीब